इस जगह पर विश्व की सबसे बड़ी स्विमिंग रेस होने वाली है। सभी प्रतिभागी तैयार थे, तभी रेफरी गोली चला देता है। सभी प्रतिभागी पानी में उतर जाते हैं और स्विमिंग करने लगते हैं। प्रतिभागी की संख्या बहुत ज्यादा थी। तभी रेफरी अपने वॉकी टॉकी से अपने एक स्विमर को निर्देश देती है। तभी सभी स्विमर पानी में जाकर शार्क से भरा कंटेनर खोल देते हैं और शार्क पर रेड लाइट दिखाते हैं, जिससे शार्क आक्रामक हो जाती है और सतह से ऊपर चली जाती है। सभी प्रतिभागी को अपने आसपास शार्क घूमती हुई दिखाई देती है। सभी प्रतिभागी डर से वापस जाने लगते हैं। प्रतिभागी को ऊपर खींचने के लिए दर्शक भी मदद करते हैं, पर शार्क कई प्रतिभागी को खा लेती है।